हैं आ सुन लियो अबरी गेलहो रे तो मतलब काम करे तो वहाँ एसी में बड सुते रहो सूते हर नहीं रहिए ता की हला रे अरे काम करे रहिए ना हाँ तो एगो दफ्तर होय छे ना हाँ हाँ सबके हेड हाँ ऑफिस होते हाँ ऑफिस रहे तो कुछ काम एक दिन लगले हम्म, तो बोलेलकै बाहर में मालिक काम हाँ मालिक मालिक बोले तो बाहर में तो काम करे रहिए हाँ बोलेलकै तो कहलिए कन्ने तो है इधर है हाँ तो गेलिए हाँ केवाड़ खोललिए हाँ आ भीतर ढुकलिए मलिक बाग देखलिए बैठल रहे हाँ अरे ठंडा जे लगले हाँ बाप ठंडी लगल रे होता बाप। तो तोरा ऐसन माघ ऐसन ठंडा लगले तो तोरा पता रहा कि उस समय एसी लगल है के एसी का हमरा बुझाइयो नहीं तो तोरा मतलब झटका लगत है झटकली बड़ी ये ठंडा कहाँ से आइल? हाँ तो तो शौक हो गेल वो हाँ हम तो परेशान रहिए हाँ जे ई केना भए गेल क्या बार बार खोले वो बार बार अंदर हो जाए वो मतलब जांच करे के लिए यहाँ ठंडी के यहाँ गर्मी के बार बार जाए वो जाए रहिए कि जब समझ में नहीं अले ना हाँ ठंडा हमरा लगले तो भीतर तो घुसिए गेलिए तो कुछ बातचीत कैलिए हाँ। तकर बाद बाहर एलिए तो फिर आग धूमे हाँ आग नहीं देह पाके लगले हाँ तो फिर अंदर घुस जाए वो ई केना भेली वहाँ ठंडा रहे यहाँ फिर आगे नहीं कर फिर ढुकलिए मालिक कुछ बोला अरे कहाँ कुछ बोला झूठो मुठो चल जाए वो झूठो चल जाइए हाँ। मालिक कुछ बोलबो की अरे चल देखो कुछ नहीं बोला हमरा तो ठंड रहे एसी में जाके मन रहा ठंडा लगवावे के रहते हाँ, हाँ। तो बिना कहलो चल जाइए फिर तोरा कोनो पूछल नहीं गेला पूछल कहाँ से जैते हाँ। अपना दिमाग में आते कंफ्यूज हो गेलो वो हमारा मतलब अंदर जाके ठंडा लगे बाहर जाके मतलब आगे मतलब बबुला लगे के तो कंफ्यूज हो वो बार बार जाए रहो हाँ तो फिर की हल है सुपरवाइजर के हाँ सुपरवाइजर के सर भीतर गए तो बड़ी जोर की ठंडी लग गया हाँ कहे अरे तुमको मालूम नहीं है